कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। आज मैं आपको 5 ऐसे जानवरों के बारे में बताने वाला हूँ जो आपकी कितने मिनट के अंदर जान ले सकते हैं। सबसे पहले बात करें हम शेर की। शेर आपकी 1 मिनट के अंदर जान ले सकता है। और उसके बाद हम बात करें पिटबुल की। पिटबुल आपकी 2 मिनट के अंदर जान ले सकता है। और उसके बाद हम बात करें टाइगर की। टाइगर आपकी 3 मिनट के अंदर जान ले सकता है। और उसके बाद हम बात करें चीते की। चीता आपकी 5 मिनट के अंदर जान ले सकता है। और अगर हम बात करें हाथी की, हाथी भी आपकी 2 मिनट के अंदर जान ले सकता है। तो गाइस ये तो इतने ख़तरनाक जानवर होते हैं ना। हाथी इतनी देर नहीं लेगा। वैसे हाथी सेकंड के अंदर भी आपको मार सकता है अगर उसने आपके ऊपर पैर रख दिया तो फिर तो आपका बचना मुश्किल है। तो बस आज की वीडियो के अंदर इतना बता देता।